नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर विवेक एक बार आपका फिर वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि नई वीडियो अपलोड होने पे आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहें। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो एक अपडेट को लेकर है और वो अपडेट है एक कफ सिरप को लेकर। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि वो अपडेट है क्या। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं SBL कंपनी का एक कफ सिरप आता है स्टोडल। दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों एक कफ सिरप आता है SBL कंपनी का स्टोडल कफ सिरप। बहुत इफेक्टिव कफ सिरप है ये। ड्राई कफ हो, प्रोडक्टिव कफ हो, स्मोकर्स कफ हो, हर केस में इसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है। बट अभी अपडेट क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो इसका कंपनी ने जो नाम था स्टोडल प्लस, ये नाम इसने स्टोडल प्लस से चेंज कर दिया है। और वो नाम जो है वो क्या किया है कंपनी ने, वो आप देखिए, ये स्टोबल कफ सिरप। तो दोस्तों कंपनी ने स्टोडल से नाम चेंज करके स्टोबल कर दिया है। और इसमें आप देखिए डी की जगह बी कर दिया है। बट कंपनी ने इसमें ये तीन चीजें हाईलाइट की हैं, S, B एंड L। फार्मा, SBL फार्मा है ये। तो SBL कंपनी ने इसका नाम चेंज करके स्टोडल कर दिया, स्टोडल का चेंज करके स्टोबल कर दिया है और इसमें SBL को जो वो हाईलाइट कर दिया है। दोस्तों कफ सिरप वही है, इसकी कंपोजिशन सेम है, कोई चेंज नहीं है। पैकिंग सेम है, MRP सेम है, सिर्फ इसका नाम जो है वो स्टोडल से स्टोबल कर दिया है। तो दोस्तों आप ध्यान रखिएगा कि फ्यूचर में आप कभी भी स्टोडल कफ सिरप लेने जाते हैं तो आप स्टोडल की जगह स्टोबल डिमांड कीजिएगा, तो ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों यही एक अपडेट थी स्टोडल कफ सिरप को लेके। जो अब स्टोडल नहीं रहा, अब आपको स्टोबल के नाम से मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन सही लगी होगी। अगर मेरी इन्फॉर्मेशन सही लगी हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। आप मेरा वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी है किसी भी प्रोडक्ट को लेके तो आप मेरे से क्वेश्चन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक यू।